Hello my dear students, welcome back again. I hope you all watched the video of explanation of the same chapter, that is conservation of plants and animals. I am again here to discuss the exercise portion of the same chapter. So please listen me very carefully and try to understand each and every answers. But before we start, again we will see the same clip as you already seen in the first part of this video, because I want you to understand the beauty of the wildlife, and then only you will understand why should we conserve the wildlife. So please watch it. If we look deeply, really deeply, under our skin, inside our hearts, inside ourselves, there is another story. The story of all of us. It's where we began. Every emotion makes your heart skip a beat. Happiness, jealousy, anger, sorrow, passion, destruction, desire. You are the wild. You are the howls that haunt every full moon. You are the roar of a tiger, calls of a mena, thunderous beauty of lightning, and the fragrance of wildflowers. You are the rushing river. You are the urgency of the wind, the cry of an animal in pain, the gushing of a waterfall. Your home lies under a million stars. It lies in caves, in thunderstorms, under trees 1,000 centuries old. Your home is the wild. No walls or windows or cities shall ever take away the unruliness of your breath and the wilderness of your soul. That home is within you and me. That forest is you. That forest is me. Hope you all enjoyed this. Now let us begin our session. What we have discussed, that we will discuss first of all. The topics that is already discussed in the first part is what is biodiversity, how biodiversity is lost, and what are the different steps for the conservation of biodiversity, or we can say wildlife. Wildlife includes both plant species, animal species, plus it is also including various species of microorganisms also. So first of all we will discuss summary of that chapter. The major causes for the loss of biodiversity are the destruction of forest, pollution, climatic change, growth of invasive species, hunting of animals, and natural disasters. The International Unit for the Conservation of Nature, that is IUCN, works toward the assessing the global conservation status of plants and animal species and maintains a comprehensive list known as the IUCN Red List of Threatened Species. I hope you understand this. Already we discussed in the first part. This IUCN also publishes a catalogue that is known as Red Data Book, which lists rare species and those in danger of extinction. Some of the famous conservation programs in India that have gained recognition in the recent past are Project Tiger, the One Mahotsav program, and the Chipko movement. These are the programs which has run in the India. So please remember these three names, that is Project Tiger, One Mahotsav, and Chipko movement. These programs are there for the conservation purpose. Forest reserves are large area of forest cover that are protected from human exploitation. National parks are also protected areas meant for the conservation of wildlife. Compared to wildlife sanctuaries, human activities in the national parks are restricted, completely it is banned, it is not at all allowed. Zoological parks and botanical gardens have been established to conserve animals and plants respectively, and to create awareness among the people about the need to conserve the nature. So these are the summary of the explanation that we already discussed in the first part
of the explanation of the same chapter. Now let us see the keywords, मतलब main terminologies of these chapters. Now listen, these terminologies we already discussed in the explanation part. So these keywords you have to write down into the फेयर नोट बुक ऑफ बायोलॉजी इन द बिगिनिंग ऑफ द चैप्टर. मतलब चैप्टर का नाम वगैरह सब कुछ अच्छे से लिख के फिर बाद में कीवर्ड्स लिखोगे एंड देन यू विल स्टार्ट राइटिंग द इन टेक्स्ट एक्सरसाइज. अंडरस्टूड? सो दीज आर द कीवर्ड्स दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड द चैप्टर. Now we will start the in-text exercise first of all. Now see here, the first question from the in-text exercise is you have to say whether the statement is true or false. So the first statement is all plants and animal species have become extinct in the last century. So is this false or true? तो definitely it is false because all की जगह पे यहाँ पे आएगा several species. सो ऐसे आपको यहाँ पे नीचे आंसर्स भी मैंने दिए हैं कि ऐसे आपको पूरा स्टेटमेंट लिखना है. इफ़ इट इज़ नॉट पॉसिबल टू राइट डाउन इनटू द टेक्स्ट बुक देन यू कैन राइट दिस एक्सरसाइज इनटू योर फेयर नोट बुक आफ्टर राइटिंग कीवर्ड्स. तो उसका करेक्शन है सेवरल स्पीसीज ऑफ प्लांट्स. सेकंड स्टेटमेंट इज डिफॉरेस्टेशन हैज हेल्प्ड रूट टू बाइंड द सॉइल पार्टिकल्स टुगेदर. सो इज दिस करेक्ट स्टेटमेंट? ऐसा है डिफॉरेस्टेशन ने क्या हेल्प की है? नो, इट इज फॉल्स वन बिकॉज डिफॉरेस्टेशन इधर नहीं आएगा, इधर क्या आएगा? तो रूट्स ऑफ ट्रीज हेल्प इन बाइंडिंग द सॉइल पार्टिकल्स टुगेदर. दिस इज द करेक्ट स्टेटमेंट. देन थर्ड वन इज पोचिंग इज द बेस्ट वे टू प्रिजर्व वाइल्ड लाइफ. तो अगेन पोचिंग का मतलब तो पहले आपको समझना पड़ेगा. इसको इस मतलब वो मीनिंग आपको याद होना चाहिए. पोचिंग का मतलब है इनलीगल हंटिंग. तो क्या इनलीगल हंटिंग बेस्ट वे है वाइल्ड लाइफ को प्रिजर्व करने के लिए? नो, क्योंकि इससे तो हमें वाइल्ड लाइफ मतलब हाँ वी आर इन लॉस ऑफ दैट वाइल्ड लाइफ. तो करेक्शन क्या है इसका? दैट पोचिंग इज द मेजर थ्रेट टू वाइल्ड लाइफ. देन नेक्स्ट इज टिबेटन एंटेलोप इज हंटेड इन लार्ज नंबर्स फॉर मेकिंग मेडिसिन्स. तो इज दिस ट्रू? नो, इट इज फॉल्स बिकॉज टिबेटन एंटेलोप इज हंटेड इन लार्ज नंबर्स फॉर द फर. तो यहाँ पे मेडिसिन की जगह पे आएगा फर. Then fifth one is hunting of animals has led to a drastic reduction in their numbers. So it is true statement. Due to hunting we are in loss of biodiversity in maximum numbers. So this is what the first in-text exercise which is given on page number 93. Now here is the another in-text exercise. What is that? So first of all you have to cross the odd one out and you have to give one reason for your choice. तो यहाँ पे first दिया 4 वर्ड्स दिए हैं आपको, दैट इज प्लाईवुड, पेपर, वुड एंड ओवरग्राजिंग. तो आप देख सकते हो कि वुड, पेपर, प्लाईवुड ये तीनों रिलेटेड है क्योंकि पेपर और प्लाईवुड वुड में से ही बनते हैं. ठीक है. तो ओवरग्राजिंग, तो ये ओवरग्राजिंग ऑड होगा क्योंकि दिस इज वन ऑफ द फैक्टर ऑफ डिफॉरेस्टेशन. सो हियर आपको क्रॉस करना है ओवरग्राजिंग के ऊपर और बाजू में ऐसे स्टेटमेंट लिखना है कि दीज आर दी वुड एंड इट्स प्रोडक्ट. That is why overgrazing is odd one out. Then second is global warming, transpiration, deforestation and increase in carbon dioxide. तो आप देख सकते हो कि ट्रांसपिरेशन का मतलब क्या है? तो लॉस ऑफ वाटर इन द फॉर्म ऑफ वाटर वेपर. ठीक है. बल्कि वो उसको छोड़ के जो तीनों वर्ड्स है दैट इज ग्लोबल वार्मिंग, deforestation and increase in carbon dioxide. So these are the effects of deforestation. So like this way these three are connected. तो यहाँ पे ओड होगा ट्रांसपिरेशन, तो उसके ऊपर आपको क्रॉस करना है और नीचे आंसर लिखना है दैट इज ड्यू टू these are the effects of deforestation. Then थर्ड है फॉर, हॉर्न, बोन्स एंड राइनासोर्स. तो आप देख सकते हो कि फर्स्ट 3 है वो है एनिमल प्रोडक्ट्स जिसकी वजह से एनिमल्स का हंटिंग होता है और चौथा जो दिया है दैट इज राइनासोर. तो इट इज़ वन ऑफ द एनिमल. तो यहाँ पे ऑड होगा राइनासोर. तो यहाँ पे आपको आंसर में लिखना है कि दीज आर दी प्रोडक्ट्स ऑफ these are the animal products for which they are being hunted. I hope you are understanding this question. Then next exercise is match the following. उसमें आपको कॉलम ए को कॉलम बी के साथ मैच करना है और यहाँ पे नीचे आंसर्स भी दिए. दैट इज हायासिंथ, तो दैट इज व्हाट वन ऑफ द इन्वेजिव स्पीसीज. दैट इन देन टर्टल्स, तो दे आर बीइंग हंट फॉर द शेल्स. एलिफेंट्स, दे आर बीइंग हंट फॉर देयर आइवरी. Then cattle, they are being hunt for their leathers, and mink, it is being hunt for the fur, its fur. फाइन. सो ये आंसर्स है. आपको अगर इसमें से रिफर करके लिखना है तो पोज करके आप आंसर्स नोट डाउन कर सकते हो.
Now let us discuss now the textual exercise. The first question is of objective type question. उसमें first है blank. तो blank में पहली blank है कि in dash an animal moves from one place to another to overcome unfavorable conditions. तो उसमें दो options दिए, that is endemism and migration. तो उसमें कौन सा correct है? That is migration. Then second is dash by cattle is a key factor that contributes to the deforestation. तो यहाँ पे आंसर्स तो ऑलरेडी दिया ही है, तो वो है ओवर ग्रेजिंग. देन थर्ड डैश हेल्प्स टू एब्जॉर्ब द रेन वाटर दैट फेल ऑन द ग्राउंड. तो उसमें दो ऑप्शन है, ट्रीज एंड एनिमल्स. तो करेक्ट ऑप्शन इज ट्रीज. देन फोर्थ इज स्पीसीज दैट नो लॉन्गर एग्जिस्ट एनीवेयर ऑन द अर्थ आर कॉल्ड डैश स्पीसीज. तो उसको क्या बोला जाता है? एक्सटिंक्ट और एंडेंजर्ड. अगर आपको कीवर्ड्स पता होंगे तो आपको ये आंसर इजीली आ जाएगा. तो आंसर इज एक्सटिंक्ट. Then fifth one is dash are special protected areas where only limited human activities are allowed. तो उसमें क्या आएगा? वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और बॉटनिकल गार्डन. तो करेक्ट आंसर इज वाइल्ड लाइफ सेंचुरी. सिर्फ सेंचुरीज में ह्यूमन एक्टिविटीज अलाउड है, बाकी कहीं पे नहीं है, और वो भी लिमिटेड. देन नेक्स्ट इज डैश आर कल्टिवेटेड गार्डन्स एस्टैब्लिश्ड टू कंजर्व रेयर एंड थ्रेटन्ड प्लांट स्पीसीज. तो उसमें करेक्ट आंसर है बॉटनिकल गार्डन. ठीक है, दीज आर द कल्टिवेटेड गार्डन्स ओनली. I hope these blanks are clear. Now we will discuss the next exercise, that is choose the correct option, that is MCQ. So your first MCQ is which of these refers to an endemic species? Option number A, that is natural environment of a plant. Then species of animals living in a habitat, species confined to a specific geographical area, or D, a group of plants and animal species that thrives and multiplies. तो इसका correct option कौन सा है? That is option number C, species confined to a specific geographical area. That is option number C. Then second is which of these is a major cause for the loss of biodiversity. तो उसमें options दिए आपको. First is overgrazing by cattle and poaching of animals. Then rapid urbanization and deforestation. Then pollution and climate change, or all of this. तो इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, ऑल ऑफ दिस. क्योंकि आप देख सकते हो कि जितने भी आगे ऑप्शन है वो सारे के सारे ऑप्शन करेक्ट है. तो करेक्ट ऑप्शन इसमें क्या आएगा? ऑल ऑफ दिस, दैट इज डी. Then third is when new species is introduced in a region and grows and multiplies rapidly, thus causing the gradual decline of already existing plants, is known as, उसको नई स्पीसीज को हम क्या बोलते हैं? ये हमने फैक्टर में देखा था, दैट इज इन्वेजिव स्पीसीज. तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, इन्वेजिव स्पीसीज. देन फोर्थ इज विच ऑफ दिस डज द टेस्नियन वुल्फ बिलोंग टू? टेस्नियन वुल्फ किसको बिलोंग करता है? तो इट बिलोंग्स टू एक्सटिंक्ट स्पीसीज. तो हियर करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर ए, दैट इज एक्सटिंक्ट स्पीसीज. देन फिफ्थ इज विच ऑफ दीज आर सम इंडियन कंजर्वेशन प्रोग्राम्स? तो यहाँ पे जू एंड बॉटनिकल गार्डन, चिपको मूवमेंट एंड प्रोजेक्ट टाइगर, वन महोत्सव एंड नेशनल पार्क, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज एंड जू. तो यहाँ आगे ही हमने समरी में देखा था कि इंडिया के 3 प्रोग्राम है, दैट इज प्रोजेक्ट टाइगर, वन महोत्सव एंड चिपको मूवमेंट. ठीक है, तो यहाँ पे चिपको मूवमेंट, प्रोजेक्ट टाइगर एंड वन महोत्सव बी एंड सी में दिया है. बट सी में आप देख सकते हो कि वन महोत्सव के साथ साथ नेशनल पार्क है, जो कि वर्ल्ड वाइड प्रोग्राम है, मतलब पूरे वर्ल्ड में ये प्रोग्राम चल रहा है. तो ऑप्शन नंबर सी तो ऐसे ही कैंसिल हो गया. तो बचा कौन सा? ऑप्शन नंबर बी, विच इज देयर इन द इंडिया ओनली, दैट इज चिपको मूवमेंट एंड प्रोजेक्ट टाइगर. Then sixth one is which of these refers to the species of animals that travel long distances at certain times of the year in order to escape unfavorable conditions. तो उसमें कौन सा ऑप्शन आएगा? कौन ये माइग्रेशन करता है? दैट इज माइग्रेटरी स्पीसीज, ऑप्शन नंबर बी. देन विच ऑफ दिस हैज कंट्रीब्यूटेड टू रिडक्शन ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल स्पीसीज इन मैनी एरियाज? तो उसमें ऑप्शन है नेचुरल डिजास्टर, क्लाइमेटिक चेंजेस, डिस्ट्रक्शंस ऑफ फॉरेस्ट, और ऑल ऑफ दिस. तो ओवर हियर द करेक्ट ऑप्शन इज डी, ऑल ऑफ दिस. क्योंकि कि रिडक्शन प्लांट स्पीसीज एंड एनिमल स्पीसीज में रिडक्शन जो हुआ है, ये तीनों की वजह से, ये तीनों पॉसिबल फैक्टर्स है, दैट इज नेचुरल डिजास्टर, क्लाइमेटिक चेंज एंड डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ऑल ऑफ दिस. देन 8th वन इज ह्यूमन एक्टिविटीज आर रिस्ट्रिक्टेड इन विच ऑफ दिस एरिया? तो कहाँ पे रिस्ट्रिक्टेड है? तो फॉरेस्ट रिजर्व्स, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज एंड नेशनल पार्क्स, बॉटनिकल गार्डन्स एंड जूलॉजिकल पार्क्स,
और ऑल ऑफ दिस। तो यहाँ पे अब मैंने आपको बोला था कि सिर्फ सेंचुरीज में ह्यूमन एक्टिविटीज अलाउड है, मगर लिमिटेड ह्यूमन एक्टिविटी। लिसन बी वेरी केयरफुली, लिमिटेड ह्यूमन एक्टिविटी। और यहाँ पे कोई लिमिटेड करके वर्ड दिया है? नहीं दिया है। इट मीन्स दैट यहाँ पे आंसर आएगा डी, ऑल ऑफ दिस। सब में ह्यूमन एक्टिविटीज रिस्ट्रिक्टेड है, सेंचुरीज में थोड़ी बहुत अलाउड है, मगर मैक्सिमम एक्टिविटीज आर रिस्ट्रिक्टेड। So here correct option is option number D, all of this. Then ninth is, which of these is the main reason for poaching of Indian rhinos? Indian rhinos का poaching और illegal hunting क्यों किया जाता है? तो यहाँ उसका आंसर है that is option number D, horns. Then 10th one, which of these serve as breeding centers for certain rare or endangered animal? तो यहाँ पे हमने कहीं पे भी एनिमल्स की ब्रीडिंग के बारे में हमने डिस्कस नहीं किया था कि कौन से कहाँ पे उनका ब्रीडिंग होता है। प्लांट के ब्रीडिंग के बारे में हमने बात की थी, मगर एनिमल्स के ब्रीडिंग के बारे में बात नहीं की थी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, दैट इज़ नन ऑफ दिस। एनिमल्स का ब्रीडिंग नेशनल पार्क में, जूलॉजिकल पार्क में, फॉरेस्ट रिजर्व में कहीं ब्रीडिंग होता है, बट वो एज अ ब्रीडिंग सेंटर एक्ट नहीं करते हैं। ठीक है, ब्रीडिंग होता है नेचुरली, बट they are not declared as breeding centers for this rare endangered species of animals. I hope you understood the MCQs. Now the next exercise is of very short answer type questions. तो उसमें first है give 2 example for the following. The first one is reasons for deforestation. तो उसमें बहुत सारे reasons हमने discuss किए थे, आप कोई भी 2 लिख सकते हो। For example, I have written overgrazing by cattle and rapid urbanization. Then animals poached for fur. कौन से एनिमल्स का हंटिंग किया जाता है फर के लिए? तो उसमें एग्जाम्पल है बेयर एंड मिंक। देन नेचुरल डिजास्टर्स दैट आर रिड्यूसिंग प्लांट्स एंड एनिमल स्पीसीज इन लार्ज नंबर्स। तो वो नेचुरल डिजास्टर के नाम लिखने हैं, तो उसमें है ड्रॉट एंड साइक्लोन फॉर एग्जाम्पल। देन you have to write down the examples of extinct species. तो फॉर एग्जाम्पल डोडो एंड टैस्मेनियन वुल्फ। देन फिफ्थ वन इज क्रिटिकली एंडेंजर्ड एनिमल स्पीसीज ऑफ इंडिया। तो उसमें मैंने लिखा है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड एंड एशियाटिक चीता। ठीक है, तो दिस इज व्हाट द 2 एग्जाम्पल ऑफ द फॉलोइंग। देन सिक्स्थ वन इज एंडेंजर्ड एनिमल स्पीसीज ऑफ इंडिया। तो उसमें मैंने लिखा है जायंट पांडा एंड स्नो लेपर्ड। अगर आप दूसरा एग्जाम्पल्स लिखना चाहते हो देन आई डोंट हैव एनी प्रॉब्लम। देन सेवंथ वन इज एनिमल स्पीसीज दैट आर वनरेबल। तो उसमें एग्जाम्पल इंडियन राइनासोर्स एंड मैंड्रिल। देन इंडियन कंजर्वेशन प्रोग्राम। तो 3 कंजर्वेशन प्रोग्राम है, आइदर एनी ऑफ 2 यू कैन राइट, दैट इज द प्रोजेक्ट टाइगर, वन महोत्सव एंड चिपको आंदोलन। फॉर एग्जाम्पल आई हैव रिटन द प्रोजेक्ट टाइगर एंड वन महोत्सव। देन वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज इन इंडिया। तो इंडिया में अबोव 500 सेंचुरीज आर देयर। तो वो उसमें से आप कोई भी 2 के एग्जाम्पल लिख सकते हो, मगर यहाँ पे मैंने गुजरात की वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के एग्जाम्पल लिखे हैं, दैट इज वाइल्ड एस वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज विच इज देयर इन द कच्छ एंड गिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और नेशनल पार्क दैट इज देयर इन द गिर सोमनाथ। देन 10th इज बर्ड सेंचुरीज इन इंडिया। तो बर्ड सेंचुरीज भी बहुत सारी है, मगर यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल्स लिखे हैं गुजरात की बर्ड सेंचुरी के। फॉर एग्जाम्पल नल सरोवर बर्ड सेंचुरी एंड खिजड़िया बर्ड सेंचुरी। नल सरोवर के बारे में तो आप सबको पता है, बट खिजड़िया बर्ड सेंचुरी इज देयर इन द जामनगर। सो आई होप दिस एक्सरसाइज इज क्लियर टू यू। नाउ नेक्स्ट एक्सरसाइज इज गिव 1 वर्ड फॉर द फॉलोइंग। तो उसमें फर्स्ट है द नंबर एंड वेराइटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स दैट एग्जिस्ट। तो उसका 1 वर्ड होगा बायोडाइवर्सिटी। देन द नेचुरल एनवायरनमेंट ऑफ अ प्लांट और एनिमल स्पीसीज वेयर इट लिव्स एंड थ्राइव्स। तो उसमें आंसर आएगा हैबिटेट। देन थर्ड वन इज द न्यूमरस प्लांट स्पीसीज लिविंग इन इट्स नेचुरल एनवायरनमेंट। तो आंसर इज फ्लोरा। देन प्लांट एंड एनिमल स्पीसीज कन्फाइंड टू अ स्पेसिफिक जियोग्राफिकल एरिया। तो उसमें एग्जाम्पल आएगा एंडेमिक स्पीसीज। देन फिफ्थ वन इज लार्ज स्केल लॉस ऑफ फॉरेस्ट हैबिटेट। तो आंसर इज डिफॉरेस्टेशन। देन इलीगल हंटिंग ऑफ एनिमल। तो दैट इज पोचिंग। स्पीसीज दैट नो लॉन्गर एग्जिस्ट एनीवेयर ऑन द अर्थ। तो दैट इज एक्सटिंक्ट स्पीसीज। Then species that are at a high risk of extinction in the world, so that are a critically endangered species. Then a confined or enclosed area where animals are kept for public exhibition. तो public exhibition के लिए कहाँ पे रखा जाता है एनिमल्स को? जू में. You might have visited. तो आंसर इज जू.
देन द प्रिजर्वेशन एंड केयरफुल मैनेजमेंट ऑफ प्लांट एंड एनिमल स्पीसीज टू प्रिवेंट देम फ्रॉम द एक्सटिंक्शन, तो इसका आंसर होगा कंजर्वेशन। सो हियर आर द ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, ठीक है, जिसमें हमने सब कुछ डिस्कस किया है। फिर भी एक बार अपने आप से रीड करना और समझने की ट्राई करना, एंड आंसर लिखना है तो आप वीडियो इसको पॉज करके भी आंसर लिख सकते हो, और वन PDF विल ऑल्सो बी फॉरवर्डेड टू यू, तो उसमें से भी आप आंसर लिख सकते हो। नाउ वी विल डिस्कस शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस। सो द फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज अ स्पीसीज, गिव वन एग्जाम्पल। तो यहाँ पे आपको स्पीसीज की डिफाइन लिखनी है और उसका कोई एक एग्जाम्पल लिखना है। देन व्हाई डू सम प्लेसेस शो हायर डाइवर्सिटी देन अदर्स, तो इट डिपेंड्स ऑन जियोग्राफिकल एरिया, जहाँ पे उनको खाना वगैरह सब कुछ मिलता होगा वहाँ पे वो लोग अपना हैबिटेट, उसी प्लेस को अपना हैबिटेट चूज करेंगे। तो उसमें आपको सिर्फ एक ही वर्ड में आंसर लिखना है, दैट इज ऑन द बेसिस ऑफ देयर geographical area. Some regions show higher biodiversity than the others. Then why do some animals show migration? To avoid the unfavorable condition. Then fourth one is why are trees felled for wood? वुड की वजह से ट्रीज को क्यों तोड़ा जाता है? तो टू सेटिस्फाई द रिक्वायरमेंट ऑफ पीपल, मतलब जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ता जाएगा उतनी ही डिमांड बढ़ती जाएगी वुड की, फर्नीचर बनाने के लिए, घर बनाने के लिए वगैरह वगैरह। तो वो डिमांड को सेटिस्फाई करने के लिए मैक्सिमम नंबर्स ऑफ ट्रीज आर फेल फॉर द वुड। देन डिफाइन पोचिंग, नेम एनी 3 एनिमल्स दैट आर कॉमनली पोच्ड। तो पहले आपको पोचिंग की डिफाइन लिखनी है और कोई भी 3 एनिमल्स के नाम लिखने हैं अलोंग विद द प्रोडक्ट्स विच इज गॉट फ्रॉम दैट एनिमल्स। देन सिक्स्थ वन इज विद द हेल्प ऑफ एन एग्जाम्पल डिफाइन इनवेजिव स्पीसीज। तो इनवेजिव स्पीसीज का एक एग्जाम्पल तो हमने MCQ में ही डिस्कस किया है, ठीक है, तो वो एग्जाम्पल आप लिखो और पहले उसकी डिफाइन लिखनी है आपको। Then what does IUCN stand for? Name the book it comes out with that list threatened species. तो IUCN का यहाँ पे आपको फुल फॉर्म लिखना है और जो हमने रेड डेटा बुक के बारे में डिस्कस किया था वो आपको यहाँ पे लिखनी है। तो नेम द बुक, सिर्फ आपको यहाँ पे वो बुक का नाम लिखना है, दैट इज रेड डेटा बुक दैट कम्स आउट विद द लिस्ट ऑफ थ्रेटन्ड स्पीसीज। Then 8th one is list the 9 categories of species in the IUCN list. तो वीडियो में अगर आपको पता होगा तो हमने 9 कैटेगरीज डिस्कस की थी, दैट इज नॉट इवैल्यूएटेड, डेटा डेफिशिएंट, लीस्ट कंसर्न, नियर थ्रेटन, वल्नरेबल, एंडेंजर्ड, क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड एंड एक्सटिंक्ट। ये 9 कैटेगरीज के आपको सिर्फ और सिर्फ नाम लिखने हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने आंसर्स भी आपको दिए हैं, तो अगर आपको रिफ़र करना है तो ये वीडियो पॉज करके भी आप रिफ़र कर सकते हो। सो रिफ़र वंस, और उसके लिए आपको पहले टेक्स्ट बुक रीड करनी है। अगर टेक्स्ट बुक में चैप्टर रीड करोगे तो आपको सारे के सारे आंसर्स इजीली समझ में आ जाएंगे। नाउ वी विल डिस्कस लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। सो द फर्स्ट क्वेश्चन इज दैट इज एक्सप्लेन बायोडाइवर्सिटी इन डिटेल। सो हैव अ लुक एट दिस आंसर। तो आप स्टार्ट करोगे इसका आंसर बायोडाइवर्सिटी की डेफिनेशन से, ठीक है, जिसमें आपको ये पहले तो इसकी डेफिनेशन लिखनी है। हाउ वेराइटीज़ ऑफ प्लेसेस, दैट इज़ फॉर एग्जांपल फॉरेस्ट, ग्रासलैंड, डेजर्ट, रिवर, ये सारे जो भी रीजन्स है वहाँ पे आपको कैसे कैसे एनिमल्स और लिविंग ऑर्गेनिजम्स मिलते हैं। द नंबर एंड वेराइटीज़ ऑफ प्लांट, उसको बोला जाता है बायोडाइवर्सिटी। Then the term biodiversity refers to a particular region where the animals or plant species are inhabited. तो ये सब कुछ आपको इसमें लिखना है। इसका आंसर बहुत ही छोटा है, तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, एक बार रीड करना आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। देन सेकंड वन इज एक्सप्लेन द मेजर कॉजेज फॉर द लॉस ऑफ डाइवर्सिटी ऑन अर्थ। तो आपको मेजर कॉजेज इसके डिस्कस करने हैं, तो दैट आर डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट, पॉल्यूशन, क्लाइमेटिक चेंजेस, ग्रोथ ऑफ इन्वेजिव स्पीसीज, हंटिंग ऑफ एनिमल्स एंड नेचुरल डिजास्टर। एटलीस्ट इसके टाइटल याद रख लेना, उसके अंदर आप अपने ऑन वर्ड्स में लिख सकते हो, ठीक है। विद द हेल्प ऑफ 1 or 2 एग्जाम्पल्स आपको इन सब के बारे में लिखना है। Then third question is define conservation, explain the role of NGOs in conservation of biodiversity in India। तो यहाँ पे तो पहले आपको कंजर्वेशन की डिफाइन लिखनी है। कंजर्वेशन की डिफाइन क्या है? तो दैट इज़ व्हाट द प्रोटेक्शन ऑफ वाइल्ड लाइफ, दैट इज़ द कंजर्वेशन। देन हाउ द NGO का फुल फॉर्म क्या है? दैट इज़ नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन। उनकी जॉब क्या है कंजर्वेशन में? तो आप यहाँ पे आपको लिखना है पेज नंबर 95 पे,
जो प्रोटेक्टेड एरियाज़ के ऊपर का पैराग्राफ दिया है ये उसका आंसर है. दैट इज दैट द सम ऑर्गेनाइजेशन एम एट स्प्रेडिंग अवेयरनेस अमॉन्ग द पीपल, सम वर्क टूवर्ड्स इम्प्लीमेंटेशन ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशन सेट अप बाय द गवर्नमेंट इन दिस रिगार्ड. Still others focus on restoring habitats through field work and surveys. Some of the famous Indian conservation programs that have gained recognition in the recent past are Project Tiger, One Mahotsav program and the चिपको मूवमेंट. इन सब के बारे में आपको लिखना है, ठीक है. और यहाँ पे भी वो दिया है वो पैराग्राफ, तो आप कहीं से भी लिख सकते हो. Fourth question is explain with examples what we mean by extinct, endangered and vulnerable species. तो यहाँ पे आपको इन तीनों की डेफिनेशन लिखनी है एंड एक एग्जाम्पल लिखना है. सो यहाँ पे पहला दिया है दैट इज एंडेंजर्ड स्पीसीज. तो एंडेंजर्ड स्पीसीज में इसकी डिफाइन दी है और फिर एक एग्जाम्पल दिया है. यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है द इंडियन घेरियल, बट दिस घेरियल इज नॉट एन एंडेंजर्ड स्पीसीज, इट इज एक्सटिंक्ट स्पीसीज. तो यहाँ पे आप एक करेक्शन कर लेना कि घेरियल यहाँ पे नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा आंसर एंडेंजर्ड का आंसर आएगा बंगाल टाइगर और स्नो लेपर्ड. आप दोनों में से कोई भी एक लिख सकते हो. देन सेकंड वनरेबल स्पीसीज की डिफाइन और फिर उसका एक एग्जांपल दैट इज इंडियन बाइसन, ठीक है. और एक्सटिंक्ट स्पीसीज में मैंने जैसे घेरियल एग्जांपल बोला और उसकी डिफाइन, इतना आपको इसमें लिखना है. Fifth one is explain briefly the different kinds of protected areas and how they have helped in conservation of biodiversity. तो यहाँ पे आपको उन्हीं के बारे में लिखना है. दैट इज़ अबाउट दी zoological park, botanical garden, national park, wildlife sanctuaries and forest reserves. इन पांचों के बारे में आपको लिखना है जो कि यहाँ पे मैंने आपको दिखाया गया है, ठीक है. और टेक्स्ट बुक भी रीड करोगे तो वहाँ पे भी इनफ कंटेंट दिया है आपको, तो आपको ऐसे ही रीड करके अच्छे से लिखना है. Now next exercise is from Let's Recall. ये लेट्स रिकॉल करके जो एक्सरसाइज दी है दैट यू विल डू बाय योर ओन, ये आपके लिए होमवर्क है, ठीक है. तो ये होमवर्क में आपको कंप्लीट करनी है अच्छे से, पेंसिल से नीट एंड क्लीन वे से ये कंप्लीट आपको करनी है. उसके बाद है नेक्स्ट एक्सरसाइज दैट इज लेट्स ऑब्जर्व. तो लेट्स ऑब्जर्व में फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें ए नेम द एनिमल इन द पिक्चर. तो आपको पहले ये पिक्चर देखना है, ये कौन से एनिमल का पिक्चर है. तो छोटे बच्चों से भी पूछोगे तो भी इसका आंसर मालूम होगा, दैट इज डायनासोर. देन व्हाट काइंड ऑफ एनिमल इज दिस. तो ये कौन सा एनिमल है, कौन सा थ्रीटन्ड है, वनरेबल है, एक्सटिंक्ट है या एंडेमिक है. तो अभी है डायनासोर, नहीं है, तो इट मीन्स कि ये एक्सटिंक्ट एनिमल है. देन कैन यू नेम एनी वन मोर एनिमल दैट फॉल्स इन दिस कैटेगरी. मतलब एक्सटिंक्ट स्पीसीज का कोई एक और एनिमल का आप नाम बोल सकते हो. तो बेस्ट एग्जाम्पल है और सिंपल सा एग्जाम्पल है दैट इज डोडो बर्ड. तो ये उसका आंसर है, पीछे मैंने आंसर्स भी दिए हैं. देन सेकंड क्वेश्चन इज लुक एट द पिक्चर्स गिवन बिलो. विच पिक्चर शोज फ्लोरा एंड विच वन शोज फोना. राइट इन द स्पेस प्रोवाइडेड. ऑल्सो मेंशन द हैबिटेट ऑफ ईच. तो पहला है वो एनिमल है, इट मीन्स दैट इट इज फोना. और दूसरा है वो फ्लावर्स है, दैट इज इट मीन्स द फ्लोरा. देन उसके हैबिटेट्स आपको लिखने हैं. तो आइडेंटिफाई फर्स्ट एनिमल, ये कौन सा एनिमल है. तो दैट इज लायनेस, ठीक है. तो यहाँ पे आपको लाइनेस का नाम लिखना है और उसका हैबिटेट कौन सा है, फॉरेस्ट. देन सेकंड तो आपको दिया ही है वाटर लिली है, तो उसका हैबिटेट कौन सा है, सरफेस ऑफ वाटर बॉडीज, ठीक है. यहाँ पे आंसर्स दिए हैं, थोड़ी देर पॉज करके आप आंसर्स लिख सकते हो. तो अच्छे से लिख लेना और अच्छे से समझने की ट्राई भी करना. नाउ द नेक्स्ट एक्सरसाइज इज फ्रॉम लेट्स अप्लाई. सो द फर्स्ट क्वेश्चन इज if we recycle paper, we can help in increasing the number of pandas, says the Chinese government. Can this be true? How? तो definitely it is true. कैसे? तो pandas live on trees. If we recycle paper, then we can reduce the need to cut down the trees so that we can ensure that the habitat of pandas is untouched. ठीक है. अगर पेपर रिसाइकल किया पेपर तो आपको ट्रीज ऐसे मिनिमम कट करनी पड़ेगी. Then second question is Pratik says that he sees Siberian crane in the Bharatpur bird sanctuary only at a particular time, once every year. Could he be speaking the truth? Where do these birds disappear rest of the year? तो उसमें आपको माइग्रेटरी बर्ड्स के बारे में लिखना है कि यस इट कुड बी ट्रू. सिबेरियन क्रेन्स आर नोन टू फ्लाई लॉन्ग डिस्टेंसेस. दे माइग्रेट फ्रॉम ईस्ट सिबेरिया व्हेन इट इज टू कोल्ड एंड फ्लाई टू वार्म प्लेसेस लाइक इंडिया. ऐसे आपको ये क्वेश्चन को रिलेट करके उसके आंसर्स प्रॉपरली लिखने हैं. अंडरस्टूड ऑल. Then next exercise is from the let's analyze. The first question is categorize these animals shown here as per the IUCN levels of threatened species.
तो उसमें आपको कैटेगराइज करना है। तो उसमें पहला है इंडियन राइनासोर्स, तो दैट इज वनरेबल स्पीसीज। देन सेकंड वन इज दैट इज इंडियन घेरियल, दैट इज क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज। एंड देन थर्ड इज बंगाल टाइगर, दैट इज एंडेंजर्ड स्पीसीज। तो ऐसे आपको सिर्फ नीचे नाम लिखने हैं। Then second question is evaluate why the rhinos are still decreasing despite measures. Which of the conservation method could actually be most useful in saving the Indian rhinos? तो यहाँ पे आपको आंसर लिखना है कि rhinos are decreasing because they continue to be hunted for their horns. They could be benefited from the conservation project like the crocodile conservation project. Enforcing strict laws and monitoring poaching in the wildlife sanctuary can also help to protect the vulnerable species. ठीक है, इलीगल होने के बावजूद भी अभी भी इनका पोचिंग हो रहा है, इनका इलीगल हंटिंग हो रहा है और इसी की वजह से इनके नंबर्स कम हो रहे हैं। तो लॉज वगैरह सच में मतलब फोर्सफुली होने चाहिए वहाँ पे, जिसकी वजह से हम राइनोस को बचा सके। अंडरस्टूड? तो दीज ऑल आर दी आंसर्स दैट यू हैव टू राइट। अगर टेक्स्ट बुक में नहीं आप लिख पाते हो तो फेयर नोटबुक में लिख लेना एक्सरसाइज के पीछे, बट आपको लिखने हैं, दैट इज कंपल्सरी। So with this exercise portion is over. I hope you understood it very well. PDF भी आपको दी जाएगी जिसमें से आप आंसर रिफर कर सकते हो और फेयर नोटबुक में लिख सकते हो। ठीक है, अच्छे से चैप्टर रीड करना, प्रॉपरली रीड करना, थॉरोली रीड करना, जिससे आपको एक एक कंसेप्ट अच्छे से समझ में आ सके। ठीक है, स्टे सेफ एंड कीप लर्निंग एज ऑलवेज यू आर डूइंग। थैंक यू सो मच।